आपने अपने बड़े और बुजुर्गों से अक्सर सुना होगा कि बहुत ज़्यादा खांसी आने पे ना अमरूद को भून के खा लो तो उससे बहुत आराम मिलता है। यकीन मानिए आजमाया हुआ नुस्खा है, सच में बहुत आराम मिलता है। मैंने भी ट्राई किया, यकीन मानिए खांसी ना छू मंतर हो गई। अगर आपको ना चाहे छोटे हो बड़े हो किसी को भी खांसी आ रही हो, भून के खाइए, धुलना नहीं है, बस इसको भूनना है और भून के गर्म ही गर्म काट के खा लीजिए। यकीन मानिए खांसी बिल्कुल गायब हो जाएगी और खाने में इतना टेस्टी लगता है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो एक बार मेरे कहने से ट्राई जरूर करना। ओके, बाय बाय।